बेड के इस तरफ मिला गया। जब तक पेल्विक गर्डल नहीं टूटता है, इस तरह दो पांव को नहीं चीरा जा सकता है। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। बट इज इट रियली अ हैप्पी डे टू सेलिब्रेट दिस इंडिपेंडेंस डे, दिस 78th इंडिपेंडेंस डे? एज वी ऑल आर अवेयर ऑफ दिस ब्रूटल और द वेरी बार्बरिक इंसिडेंट दैट हैपेंड विद डॉक्टर मौमिता देवनाथ, अ सेकेंड ईयर पीजी रेजिडेंट, अ फीमेल डॉक्टर वर्किंग इन आरजीकर मेडिकल कॉलेज वेस्ट बंगाल, हु वॉज वर्किंग हर 36-hour ड्यूटी हॉस्पिटल नाइट शिफ्ट वेयर इट वॉज कंसिडर्ड द मोस्ट सेफेस्ट प्लेस फॉर हर। I know many among you non-medicos might not know ki why PG residents are called PG residents. I'll tell you the reason. Once you clear NEET PG, aap logo se expect kiya jata hai ki PG jo resident hain, they will be working for 36 to 40 hour shift and much more if needed. So for them, the hospital is their home. Hospital is the place where they laugh, where they eat, where they sleep, where they shout, where they get angry, where they do each and everything, and the most important thing, this is the place where they were the most safest. But never knew it would be the same place where one can get butchered, raped, murdered and smothered like this. Actually very surprised, kyunki kai baar jab bhi rape cases aaye hain, har kisi ne is cheez ko bahut hi normalize karke bol diya ki ladki ki galti hai, ladki ke kapde kharab hai, kuch na kuch har baar kisi ladki ke upar baat aati hai. बट इस बार आप क्या कहना चाहोगे? वट वॉज शी वेयरिंग? शी वॉज वेयरिंग अ व्हाइट कोट। वट वॉज हर प्रोफेशन? हर प्रोफेशन वॉज टू सेव लाइफ। एंड वेयर वॉज शी रेप्ड? शी वॉज रेप्ड इन अ प्लेस वेयर गॉडेस दुर्गा इज वर्शिप्ड। अनबिलीवेबल। एंड अगर उन्हें ऐसी जगह में भी जस्टिस नहीं मिलता है, देन we can't expect anything from our government, from our nation, and happy independence day to you guys. Is this the freedom we all were expecting? Is this the freedom we all wanted? I guess the answer was no, at least not from the girl side. Now hospital can never be the safest place for any female doctor. I was planning to make a video on this incident since the day I first learned about this thing, but I was too numb and shocked. How can something like this even happen with any of us? And it is not only about a female doctor, it is about a female who has gone through this much. Usne itni apni puri life mein itna struggle karke itni achhi position pe pahunchi hai just to get raped, butchered like this. Seriously, the incident went like this. Just like any other regular medico, she was on her 36-hour night duty shift. Where she called her parents ki okay mummy papa I am going for the night rounds, aap log rest karo, aap log so jao, I am all okay. She went for the seminar room to had her dinner, jahan unhone thoda ruk gayi rest karne ke liye kyunki unki 36 hour night duty mein she did not had any doctor's duty room jahan wo rest kar sake. And wo time tha, and the next time jab wo mili was in the morning by her colleagues, jahan unki body in unbelievable पोजिशन पे मिली है. दैट वॉज अ वेरी अनबिलीवेबल साइट जहां पे आई डोंट नो हाउ एंड वाई जितना जो पुलिस स्टाफ था, दे ट्राइड टू मैनिपुलेट द केस एज अ सुसाइड. माई फर्स्ट क्वेश्चन इज इट एवर पॉसिबल कि कोई भी फीमेल अपने कपड़े उतार के सुसाइड करे? इज इट इवन पॉसिबल? ये चीज कोई बोल भी कैसे सकता है? द सैडेस्ट थिंग कि उन्होंने इस इतने बड़े इंसिडेंट को इतने इजीली सुसाइड का एंगल दे दिया. द सेकेंड सैडेस्ट थिंग वॉज उनके पेरेंट्स को इन्फॉर्म करा गया कि आपकी बेटी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, प्लीज कम. उनके पेरेंट्स जब वहां पहुंचे फॉर 3 hours, उन्हें यह तक नहीं हुआ कि उनको उनकी बेटी से मिलाया जाए, उनको उनकी बेटी को दिखाया जाए. आई डोंट अंडरस्टैंड, अगर एक बेटी पे उनके पेरेंट्स का हक नहीं है तो किसी और का हक कैसे हो सकता है? किसका हक है एक पेरेंट्स से ज्यादा उस बेटी पे? एंड द मोमेंट जब उनके पेरेंट्स ने उनकी डेड बॉडी देखी, कि नेवर इमेजिन कि व्हाट दे मस्ट हैव गॉन थ्रू. हादसा हुआ है 9 अगस्त करीबन 10:30 बजे. मेरे पड़ोसी
को मैं चीखते बिखलाते हुए रोते हुए मुझे वो लिपटती है और कहती है कि सब कुछ खत्म हो गया। मैंने कहा क्या हुआ? मैंने कहा क्या हुआ? नहीं, मेरी लड़की ने सुसाइड कर दिया है, ये खबर आई है हॉस्पिटल से। मैंने कहा सुसाइड? किसने कहा, कैसे? बोले नहीं, उन्होंने कहा कि ये सुसाइड हुआ है। हम चार जन, मिस्टर मिसेस, हम और हमारे एक और कर्मचारी, हम जब जाते हैं वहाँ, हमको 3 घंटा खड़े रखा एक पेरेंट्स जिनकी बच्ची 31 ईयर्स ओल्ड की ऐसी खत्म हो जाती है, उनको 3 घंटा खड़ा रखा और ये हाथ जोड़ती रही, माँ बाप हाथ जोड़ते रहे, हमें एक बार दिखाओ, हमारी बच्ची का मुंह एक बार दिखाओ। हमको नहीं दिखाया गया। 3 घंटे तक खड़े रहने के बाद ये दोनों हस्बैंड वाइफ अंदर जाते हैं सेमिनार रूम में और ये पापा अपनी अपने डेड बॉडी ऑफ द गर्ल जिसके मुंह में खून था फोटो खींच के लाके मुझे दिखाते हैं। उन बच्ची का शरीर में कोई कपड़ा नहीं था, पैर दोनों राइट एंगल में मिला गया, राइट एंगल में, एक पांव बेड के इस तरफ, एक पांव बेड के इस तरफ मिला गया। जब तक पेल्विक गर्डल नहीं टूटता है, इस तरह दो पांव को नहीं चीरा जा सकता है। चश्मे को कूटा गया जिसके वजह से आंखों से खून निकल गया, गले में गला दबाकर मारा गया। और पूरा ये जो मैं बोल रही हूँ, ये पूरा पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वायरल हुआ है, आप लोग कृपया देखिए, ये कोई मनगढ़ंत नहीं है। मैं प्रधानमंत्री से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगी कि ये घटना जो एक 31 ईयर ओल्ड एक मेरिटोरियस स्टूडेंट हु हैज क्रैक्ड हर मेडिकल विथ हर ओन स्टैमिना एंड हर ओन इंटेलिजेंस goes to that top and becomes a promising doctor should not be killed or her voice should not be smothered like this. Prime Minister, if you are listening to me, Madam President, if you are listening to me. The post-mortem findings were unbelievable. Multiple injuries on her body, bleeding from multiple sides, from her vagina, from her eyes, from multiple sides. Her pelvic girdle was broken, limbs were at 90 degree. लिटरली 90 डिग्री एंड उनके पेरेंट्स ने उन्हें उस पोजीशन पे देखा है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर बेटी बचेगी कहां से? बट द प्रॉब्लम इज रेप केसेस पहले भी हुए थे, रेप केसेस आज भी हो रहे हैं और रेप केसेस आगे भी होंगे, बट पीपल हैव बीन सो डिसेंसिटाइज्ड अबाउट दीज इवेंट्स। पहले अगर गलत होता था तो लोग रास्तों पे आते थे, लोग सोचते थे, लोग आवाज उठाते थे, बट नाउ People have made peace with the fact ki okay, this thing will happen. Just close your eyes, close your ear and everything will be okay. No. Jab tak aap log nahi bologe, nahi samjhoge, nahi awaaz uthaoge, nothing will be changed. Now, today is Independence Day. But guys, you won't believe, midnight when everyone was excited about the Independence Day, thousands of people went to the Arjikar Medical College where the protesters, the doctors, residents were protesting against the government to take action about the incident, were tortured, were threatened, the building was vandalized, the evidence site was vandalized. The case is transferred to the CBI, but aap mujhe bataiye, agar evidence site hi nahi hoga, to evidence kahan se milenge, criminals kahan se milenge, accused ko kaise pakdenge? আপনারা ঠিক আছেন? আমি তো বাইরে রাউন্ডে ছিলাম। हम लोग आरजीकर के डॉक्टर्स हैं और हम लोग एक जो भी आरजीकर में जो घटना हुआ है उसके लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे कुछ दिनों से। और आज हम लोग रात में 11 बजे जितना भी एक ऑल फीमेल मार्च प्लान था, यहाँ से एक पीसफुली सारी फीमेल डॉक्टर्स जाने वाले थे श्याम बाजार तक, और बाहर एकदम से बहुत सारा मॉब इकट्ठा हो गया
और पुलिस उनको रोक नहीं पाई और वो पूरा मॉब अंदर घुस गया। हम लोग अपनी जान बचा के भागे हैं, उन लोगों ने किसी को देखा नहीं। जो जो भी वीडियोस आ रहे हैं या जो जो भी बातें सुनने में आ रही है, जो उनके सामने आ रहा था उनको मार रहे थे। हम पेशेंट पेशेंट पार्टी सबको उन्होंने मारना स्टार्ट कर दिया। डॉक्टर्स को भी बहुत ज्यादा चोट लगी है, कोई इधर, सब लोग अलग अलग जगह छुपे हुए हैं। जैसे आप देख रहे हैं, हम लोग भी एक जगह पे छुपे हुए हैं और जितनी भी गर्ल्स थी, जितनी फीमेल डॉक्टर्स थी, उनको उनपे भी उन्होंने, जितने भी वो लोग थे, अटैक किया है। सब लोग अपनी अलग अलग जगह छुपे हुए हैं। हम लोग उनसे कुछ कॉन्टैक्ट भी अभी उतने अच्छे से बना नहीं पा रहे हैं। और बाहर से भी अभी अभी ये न्यूज आई है कि एक और मॉब फिर से शायद आने वाली है। एलएम हॉस्पिटल के पास है, 3 से 4 हजार तक के लोग हैं उसमें। तो मैं आप सब लोगों से जो भी देख रहे हैं ये अपील करता हूँ, उन्होंने हम लोग का सारा जितना भी स्टेज, वहाँ की चेयर्स, वहाँ का फैन सब कुछ वैंडलाइज कर दिया है। और उसके बाद तो ये भी सुनने में कि अलग अलग वार्ड में घुस गए वो लोग, और लेडीज हॉस्टल में भी घुस गए और बॉयज हॉस्टल में घुस गए, और पूरा इमरजेंसी उन्होंने तोड़ दिया। गाइनी वार्ड में घुस गए, हर जगह इमरजेंसी टोटली वैंडलाइज कुछ भी नहीं। रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? द फर्स्ट द मोमेंट जैसे ही ये केस बाहर आया, द रिस्पॉन्स ऑफ द प्रिंसिपल वॉज, व्हाट वॉज द नीड फॉर हर टू गो इन टू दैट सेमिनार रूम? प्लीज यू आंसर मी सर, हु वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंसिडेंट? वाई वॉज नो डॉक्टर ड्यूटी रूम अ सेफ प्लेस वॉज प्रोवाइडेड टू हर? गाइज, सिर्फ सड़कों पर आके सब कुछ नहीं होगा। वी हैव टू आस्क आर गवर्नमेंट, वी हैव टू आस्क आर प्रेजिडेंट, प्राइम मिनिस्टर कि प्लीज वी नाउ नीड वेरी स्ट्रिक्ट लॉज, क्योंकि इंसिडेंट्स पहले भी हुए हैं, आज भी हुए हैं और आगे भी होंगे। पर जब तक स्ट्रिक्ट लॉज नहीं आएंगे, स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं होगी, स्ट्रिक्ट गवर्नमेंट नहीं होगी, नथिंग विल बी चेंज्ड। फिर कोई और आएगा, रात में किसी फीमेल को अकेला मिलेगा एंड द स्टोरी विल गोस लाइक दिस एग्जैक्टली नाउ एंड फॉर एवर। सो इन द एंड आई कैन ओनली से आई होप जस्टिस इज सर्व टू हर, बट प्लीज डोंट स्टॉप अंटिल अनलेस देर आर सम स्ट्रिक्ट लॉज फॉर द वुमन सेफ्टी दिस टाइम। क्योंकि इस बार भी रुक गए, देन देर इज नो रीजन फॉर द नेक्स्ट टाइम कि आप लोग फिर स्टार्ट हो, फिर कैंडल मार्च करें एंड फिर रुक जाएं। दिस टाइम और देन नेवर। এবং তারপরে আমরা যেটা দেখতে পাই সেটা হচ্ছে যে ওখান থেকে তারা তারা মিডিয়ার উপরে আক্রমণ করে, মিডিয়াকেও ছাড়েনি এবং শেষ পর্যন্ত আমাদের আমাদের ক্যামেরার উপরে আক্রমণ করা হয়, ক্যামেরা ভেঙে দেওয়া হয়েছে এবং সব মিলে